नमस्कार दोस्तों, आप सभी का डॉक्टर गैलेक्सी चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको जिस ऐप के बारे में बताने वाले हैं, उस ऐप की सहायता से आप 3D वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर और बहुत ही अच्छे अच्छे रिंगटोन्स अपने मोबाइल में लगा सकते हैं। मैं ये मानता हूँ कि इस ऐप का यूज बहुत सारे लोगों ने पहले कभी किया नहीं होगा, ना इस तरीके के वॉलपेपर उन्होंने पहले कभी देखे होंगे। कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो इस ऐप का यूज कर भी रहे होंगे, तो लेकिन मैं ये मानता हूँ कि अधिकतर लोग इस ऐप को यूज नहीं करते होंगे। और मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि अगर आप इस वीडियो को पूरा एक बार देख लेंगे तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट करके हमें थैंक्स बोलेंगे, क्योंकि ये इतना अच्छा ऐप है, इतनी अच्छी ऐप अभी तक मैंने नहीं देखी। कौन सा ऐप है और कैसे डाउनलोड करना है, इसके लिए आपको आगे बताया जाएगा। फिलहाल आप समझिए इस ऐप को यूज कैसे करना है। जब आप डाउनलोड करने के बाद इस ऐप को ओपन करेंगे तो ओपन होने से पहले कई चीज़ें अलाउ करने के लिए कहेगा, उसे आप अलाउ कर दीजिएगा। गेट स्टार्टेड अलावा दिखाएगा, ये सब आप ओके कर दीजिएगा। इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, वो सब आपको बताएगा। अब देखिए इसमें है क्या। देखिए सबसे पहले यहाँ पे आप 3 डॉट जो किनारे था उस पर हमने क्लिक किया तो इसमें बहुत सारे चीज़ दिखाई पड़ रहे हैं। वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर, रिंगटोन्स, नोटिफिकेशन, आइकन्स और ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें इसमें आप इस एक ऐप की मदद से सेट कर सकते हैं। अब आपको वॉलपेपर का दिखाते हैं कि कितने अच्छे अच्छे इसमें वॉलपेपर हैं। अभी तो फीचर वॉलपेपर इसमें दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। देखिए इस तरीके के कुछ वॉलपेपर है और एक आपको मैं सेट करके दिखा भी रहा हूँ। जैसे ये वॉलपेपर है, ये देखिए दिख गया। अब इसको हम सेट करते हैं। देखिए सेट वॉलपेपर पे क्लिक कर दिया, अब ये देखिए सेट हो जाएगा, ठीक। तो ये देखिए सेट हो गया। अगल बगल क्लिक करके इसमें भी आप कुछ देख सकते हैं, काफ़ी वेरिएशन दिखाएगा कलर को लेके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा होगा अगर आपको बताएंगे। इस तरीके से कुछ ऐड दिखाई पड़ेगा तो उसको कैंसिल कर दीजिएगा, ठीक है। अब देखते हैं कि कैसा लगता है वॉलपेपर। ये देखिए किस तरीके का ये वॉलपेपर दिख रहा है, आपको साफ दिखाई पड़ रहा होगा। फिर चलते हैं इस ऐप में और कुछ वॉलपेपर आपको दिखाते हैं। बहुत अच्छे अच्छे वॉलपेपर हैं। जैसे यहाँ पे हमने महाकाल का एक वॉलपेपर सेट करके आपको दिखाता हूँ और आप इसको देखिए। आप इसको एडजस्ट वगैरह भी कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें आप खुद कर लीजिएगा। आज के लड़के तो इतने होशियार नहीं हैं, सारी चीज़ें करने में तो माहिर हैं। अब ये देखिए वॉलपेपर कितना अच्छा लग रहा है। अब ये हो गई वॉलपेपर के बात। और वॉलपेपर के साथ ही साथ इस ऐप में भी बहुत सारी कुछ चीज़ें हैं, वो भी आपको देखना ज़रूरी है, तो उसको भी आपको दिखा देते हैं। ये तो फीचर्ड में हो गया। बाकी इसमें भी देखिए कई सारी चीज़ें ऊपर दिखाई दे रहा है, वो सारी भी चीज़ें कैटेगरी वाइज भी आप इसको चूज कर सकते हैं। जैसे लव, बैक टू स्कूल, एनिमल्स, इस तरह की इसमें कई सारी कैटेगरी हैं। कैटेगरी वाइज भी इसमें आप चूज कर सकते हैं। बहुत सारी कैटेगरी दी गई है, बहुत सारी इसमें ऑप्शन है, उस सारी चीज़ों को आप देख लीजिएगा। उसके बाद से आप चलते हैं हम लाइव वॉलपेपर में। आप लाइव वॉलपेपर भी सेट कर सकते हैं, तो इसमें भी देखिए बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। तो इसमें से एक हम कोई चुनते हैं अच्छा सा, जैसे ये देखते हैं हम, ठीक है। तो ये एक लाइव वॉलपेपर है, ठीक है। तो इस सारी चीज़ों को आप देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें आपको बतानी है। इस तरीके से बताएंगे तो समय ज़्यादा लगेगा, ठीक है। तो ये लाइव वॉलपेपर है, थोड़ा सा नेट भी स्लो है, तो इसको आप देख लीजिएगा। लाइव वॉलपेपर भी अच्छी बहुत ही है, इसमें बहुत ही अच्छी अच्छी लाइव वॉलपेपर है। इसके बाद रिंगटोन देख लेते हैं। रिंगटोन तो बहुत ही अच्छा अच्छा है। इसमें देखिए कैटेगराइज भी चुन सकते हैं आप और इसमें फीचर्स भी चुन सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखिए आप देख सकते हैं, इसमें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, बस इस ऐप के बारे में आपको बता दे रहे हैं। अब देखिए इसमें से एक गाना हम करते हैं, कैसे सेट करना है। जैसे ये देखते देखते वाला करते हैं। देखिए इस पर क्लिक करेंगे तो ये अब देखिए इस तरीके से बहुत अच्छे अच्छे इसमें गाने हैं। अब इस पर आप क्लिक करिए और यहाँ देखिए नीचे सेट का ऑप्शन दिया हुआ है, सेट पे क्लिक करिए और यहाँ देखिए आप अलार्म साउंड के लिए सेट कर सकते हैं, नोटिफिकेशन के लिए सेट कर सकते हैं, रिंगटोन कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट में मतलब कॉन्टैक्ट आप स्पेसिफाई करके इसको सेट कर सकते हैं कि इस कॉन्टैक्ट से अगर कॉल आता है तो उस पर ये बजे, और सेट ए रिंगटोन भी कर सकते हैं। तो ये सारी ऑप्शन इसमें मिल जा रही है। इसके बाद से आप देख लीजिए नोटिफिकेशन के लिए भी कई सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा। आपको अच्छी अच्छी चीज़ें बता दी जो इस समय बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है लोगों की, वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर और रिंगटोन। बाकी आइकन्स वाकन्स वगैरह हैं, तो ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा। इसको इतनी विस्तार से बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो सारी चीज़ें जब आप इस ऐप को एक बार इंस्टॉल करेंगे तो वो सारी चीज़ें आप कर लेंगे। तो अगर आप इस तरह की वीडियोज़ बिल्कुल फ्री में देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को नीचे लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल वाली घंटी को दबा दीजिए, ताकि सारी वीडियोज़ हमारी सबसे
सबसे पहले आप तक पहुंच जाए और आप सबसे पहले हमारी नई नई जानकारियों से अपडेट हो जाएं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, मुफ्त होता है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को लाइक करें, फॉलो करें। इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जाके इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। जिन लोगों को नहीं मालूम डिस्क्रिप्शन क्या होता है वो हमारे कुछ वीडियोस देखेंगे तो उन्हें पता चल जाएगा डिस्क्रिप्शन क्या होता है। तो मिलते हैं हमारे अगली वीडियो में एक और इस तरह की नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन एक बात मैं आपसे उम्मीद करना चाहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा लाइक जरूर करिए, कुछ पूछना कहना है तो कमेंट करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो मिलते हैं हमारे अगली वीडियो में एक और इस तरह की नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।